दोस्तों ये लड़की फोटो खींच रहा था, तभी दरवाजे की घंटी बजता है और इस लड़के को बोलता है जाकर दरवाजा खोलने के लिए। तभी जैसे ही ये लड़का दरवाजा खोलता है, सामने देखता है कुछ बॉक्स पड़ा हुआ है और तभी ये लड़का जल्दी से करके बॉक्स को अंदर ले आता है और इसके अंदर देखता है एक बॉक्स तो पड़ा है। फिर आगे जो हुआ उसे जानने से पहले सभी लोग वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करवाने के लिए माता पिता की कसम देता है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं तो श्री राम से ही प्रार्थना करूंगा, जो मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे श्री राम उसे हमेशा खुश रखे। और आप लोग कमेंट में जय श्री राम जरूर से लिख दें। और ये लड़का जाकर जल्दी से दरवाजा बंद कर लेता है और ये लड़की बॉक्स को टेबल पर लेकर आ जाती है और इसके अंदर देखता है एक रिंग पड़ा हुआ है। तभी ये लड़का देखता है अपना हाथ का तो रिंग नहीं है और तभी ये दोनों लड़का और लड़की बहुत ही उदास हो जाता है और तभी ये लड़का मैप करने लग जाता है और इधर आकर एक कागज लेकर खड़ा हो जाता है और देखता है ये बाहर तो पुतले के पीछे से गया है। तभी ये पुतला ऊपर खींच लेता है और देखता है इसके नीचे तो एक कैमरा पड़ा हुआ है और तभी ये लड़की बहुत ही घबरा जाती है और इसके अंदर से बाहर को निकलने के लिए पुलिस को कॉल लगा देती है और तभी ये दोनों लड़का और लड़की दरवाजे की तरफ